दिल्ली नगर निगम एमसीडी में पिछले 15 साल से कांग्रेस भाजपा का पत्ता साफ हो गया है। आम आदमी पार्टी ने यहां बहुमत से अपनी जीत दर्ज की है। स्टेट इलेक्शन कमीशन के मुताबिक 250 सीटों वाली एमसीडी में आपको 134 सीटें मिली हैं, जो बहुमत से 8 ज्यादा हैं। वहीं भाजपा को 104, कांग्रेस को 9 और 3 सीटों पर निर्दलीय प्रत्याशियों की जीत हुई है। वहीं एमसीडी में आपकी जीत पर सीएम अरविंद केजरीवाल ने दिल्ली की जनता को बधाई दी। एमसीडी में बड़ी जीत को लेकर आम आदमी पार्टी में खासा उत्साह देखने को मिल रहा है। आपके वरिष्ठ नेता और राज्यसभा सदस्य राघव चड्ढा ने कहा कि दिल्ली की जनता ने काम को और विकास को वोट दिया है। उन्होंने कहा कि दिल्ली के लोगों ने बता दिया है कि वो काम करने वालों को वोट देते हैं, ना कि बदनाम करने वालों को। राघव चड्ढा ने कहा कि एमसीडी में आम आदमी पार्टी और बीजेपी के बीच सीधी टक्कर थी। बीजेपी ने 7 मुख्यमंत्री, 17 केंद्रीय मंत्री और ईडी और सीबीआई को भी इस चुनाव में उतार दिया था, लेकिन अंत में जीत सच की हुई। दिल्ली के लोगों ने बहुत प्यार और आशीर्वाद अपने परिवार के बड़े बेटे अरविंद केजरीवाल जी को दिया है। जैसे दिल्ली सरकार में दिल्ली के लोगों ने जिम्मेदारियां अरविंद केजरीवाल जी को दी, दिल्ली सरकार की चाबियां अपने बेटे अरविंद केजरीवाल जी के हाथ में थमाई, वैसे ही आज दिल्ली के लोगों ने नगर निगम की चाबियां भी अपने परिवार के बेटे अरविंद केजरीवाल जी को थमाई है। दिल्ली के लोगों ने एक संदेश दिया है कि हम काम करने वालों को वोट डालते हैं, बदनाम करने वालों को वोट नहीं डालते हैं। गौरतलब है कि आम आदमी पार्टी ने दिल्ली नगर निगम के चुनाव में बहुमत हासिल कर लिया है। अरविंद केजरीवाल के 3 बार दिल्ली का सीएम बनने के बाद ये पहला मौका है जब एमसीडी पर भी आपका कब्जा हो गया है। एमसीडी की कुल 250 सीटों में अब तक आपने 134 और बीजेपी ने 104 सीटों पर जीत हासिल की है। कांग्रेस के लिए ये चुनाव भी बेहद खराब रहा और उसे सिर्फ 9 सीटों पर जीत हासिल हुई। इस जीत के साथ ही आपने बीजेपी का 15 साल पुराना किला ध्वस्त कर दिया है। फिलहाल इस वक्त आम आदमी पार्टी जीत का जश्न मना रही है। इस खबर के बारे में आपका क्या कहना है कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। देश और दुनिया की बाकी बड़ी और अहम खबरों के लिए सब्सक्राइब करें इंडिया पब्लिक खबर के YouTube चैनल को और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें।